ରାଜକୋଟରେ ଗ୍ୟାଙ୍ଗଷ୍ଟର ହାଇଦର ଏନକାଉଣ୍ଟର ଆଜି ଶବ ବ୍ୟବଚ୍ଛେଦ ପରେ ପରିବାରକୁ ହସ୍ତାନ୍ତର ହେବ ମୃତଦେହ ଅଘଟଣ ଆଶଙ୍କାରେ କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା ସହରାଞ୍ଚଳ ସମେତ ଚାରୋଟି ପଞ୍ଚାୟତରେ 144 ଧାରା ଲାଗୁ ଆଜି ଦିନ 11ରେ ପ୍ରଧାନମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ମନ୍ କି ବାତ୍ 79ତମ ସଂସ୍କରଣରେ ଦେଶବାସୀଙ୍କୁ ମୋଦି କରିବେ ସମ୍ବୋଧିତ ଟୋକିଓ ଅଲମ୍ପିକ୍ସ ଏବଂ କରୋନା ତୃତୀୟ ଲହର ଉପରେ କହିପାରନ୍ତି ପିଏମ୍ ସିଲଭର ସହ ଭାରତର ଅଲମ୍ପିକ୍ସ ଅଭିଯାନର ଶୁଭାରମ୍ଭ ଦ୍ୱିତୀୟ ଦିନରେ ଆଜି ମଇଦାନ କୋଲାଉଛନ୍ତି ସିନ୍ଧୁ ସାନିଆ ମେରିକମ୍ଙ୍କ ପରି ନାଁ ଆଜି ଶକ୍ତିଶାଳୀ ଅଷ୍ଟ୍ରେଲିଆକୁ ଭେଟିବ ଭାରତୀୟ ପୁରୁଷ ହକି ସୌମ୍ୟଙ୍କ ସନ୍ଦେହଜନକ ମୃତ୍ୟୁରୁ ହଟୁନି ସସ୍ପେନ୍ସ ପୋଲିସ ଭୂମିକାକୁ ନେଇ ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠାଇଲେ ସୌମ୍ୟଙ୍କ ମା ବିଦ୍ୟା ଭାରତୀଙ୍କ ଗିରଫଦାରୀ ଦାବି ତଦନ୍ତ ସରିବା ପୂର୍ବରୁ ଏସ୍ପିଙ୍କ କ୍ଲିନ୍ଚିଟ୍ ଦେବାକୁ ପ୍ରଶ୍ନ କଲେ ସୌମ୍ୟଙ୍କ ଓକିଲ ଝାଡ଼ଖଣ୍ଡ ନୂଆ ଲଘୁଚାପ ପ୍ରଭାବରେ ମୟୂରଭଞ୍ଜ ବାଲେଶ୍ୱର ଏବଂ କେଉଁଝରରେ ବର୍ଷିବ ସତର୍କ କରାଇଲେ ଏସ୍ଆର୍ସି ସେପଟେ ଜୁଲାଇ 28ରେ ଆସୁଛି ଆଉ ଏକ ଲଘୁଚାପ ବେଆଇନ ଭାବେ ଆଦିବାସୀଙ୍କୁ ତଡ଼ିଦେଲା ବନ ବିଭାଗ ଘରୁ ଜିନିଷ ସହ ଓ ଖାଇବା ଫିଙ୍ଗିଲେ ବିଜେଡି ନେତା କଳାହାଣ୍ଡି ଓ ନବରଙ୍ଗପୁର ସୀମାନ୍ତ ସାହାଯ୍ୟ ଖୋଲରୁ ଆସିଲା କରୁଣ ଦୃଶ୍ୟ ପାଲ ତଳେ 40 ପରିବାର ନ୍ୟାୟ ପାଇଁ ଅନଶନରେ ବାସହରା ଏବଂ ଡଙ୍ଗାରେ ଜୀବନ ପ୍ରତିଦିନ ଭୟ ଭିତରେ ନଦୀ ପାର ହେଉଛନ୍ତି ଲୋକେ କୋରାପୁଟରେ 25 ଖଣ୍ଡ ଗାଁ ଲୋକଙ୍କ ପାଇଁ ସ୍ୱପ୍ନ ପାଲଟିଛି ବ୍ରିଜ୍ ଦୁଇଥର ଠିକାଦାର ବଦଳିଲେଣି କିନ୍ତୁ ସରୁନି କାହିଁ ନମସ୍କାର ଆପଣ ଦେଖୁଛନ୍ତି ଅର୍ଗସ ନ୍ୟୁଜ୍ ମୁଁ ନିବେଦିତା ଆସିବା ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଖବରକୁ ପୋଲିସ ଏନକାଉଣ୍ଟରରେ କୁଖ୍ୟାତ ଗ୍ୟାଙ୍ଗଷ୍ଟର ହାଇଦର ମୃତ ବାଲେଶ୍ୱର ଜିଲ୍ଲା ସିମୁଳିଆ ନିକଟରେ ପରିସ୍ରା ବାହାନରେ ପୋଲିସକୁ ଚକମା ଦେଇ ଖସିଯିବାକୁ ଉଦ୍ୟମ କରିଥିଲା ହାଇଦର ସାଙ୍ଗରେ ଥିବା ସୁରକ୍ଷା କର୍ମୀଙ୍କଠାରୁ ବନ୍ଧୁକ ଛଡ଼ାଇବା ସହ ଖସିବାକୁ ଉଦ୍ୟମ କରିଥିଲା ଗ୍ୟାଙ୍ଗଷ୍ଟର ଏ ସମୟରେ ପୋଲିସ ହାଇଦରକୁ ଏନକାଉଣ୍ଟର କରିଥିବା ବେଳେ ହାଇଦର ପେଟ ଓ ହାତରେ 4ଟି ଗୁଳି ବାଜିଥିଲା ଏଥିରେ ହାଇଦର ଗୁରୁତର ଭାବେ ଆହତ ହୋଇଥିବା ବେଳେ ତାକୁ ବାଲେଶ୍ୱର ମେଡିକାଲରେ ଭର୍ତ୍ତି କରାଯାଇଥିବା ବେଳେ ଡାକ୍ତର ତାକୁ ମୃତ ଘୋଷଣା କରିଥିଲେ ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ହାଇଦରର ମୃତଦେହ ବାଲେଶ୍ୱର ମେଡିକାଲର ଶବ ଗୃହରେ ରହିଥିବା ବେଳେ ଆଜି ଶବ ବ୍ୟବଚ୍ଛେଦ ପରେ ପରିବାରବର୍ଗଙ୍କୁ ହସ୍ତାନ୍ତର କରାଯିବ ବୋଲି ଜଣାପଡ଼ିଛି ଅନ୍ୟପଟେ ଗ୍ୟାଙ୍ଗଷ୍ଟର ହାଇଦରର ମୃତ୍ୟୁକୁ ନେଇ କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ାରେ ଅଘଟଣ ଘଟିବା ଆଶଙ୍କାରେ ଜିଲ୍ଲାର ସହରାଞ୍ଚଳ ସମେତ 4ଟି ପଞ୍ଚାୟତରେ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ପକ୍ଷରୁ 144 ଧାରା ଜାରି କରାଯାଇଛି ଶନିବାର ରାତି 11ଟାରୁ ଜୁଲାଇ 30 ତାରିଖ ଦିନ 11ଟା ଯାଏଁ ଏସବୁ ସ୍ଥାନରେ 144 ଧାରା ବଳବତ୍ତର ରହିବ ବୋଲି ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ପକ୍ଷରୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଆଯାଇଛି ବାରିମୂଳ କପାଳେଶ୍ୱର ଜମଧର ପଞ୍ଚାୟତରେ 144 ଧାରା ଲାଗୁ ହୋଇଛି ସକାଳ 7ରୁ ଦିନ 11ଟା ଯାଏଁ ଦୋକାନ ବଜାର ଖୋଲା ଗ୍ରୋସରୀ ପରିବା ଓ ଆମିଷ ଦୋକାନ ଖୋଲା ରହିବ ତେବେ ଗ୍ୟାଙ୍ଗଷ୍ଟର ହାଇଦରକୁ ନେଇ କାଳେ କୌଣସି ଅପ୍ରୀତିକର ପରିସ୍ଥିତି ଉପୁଜିପାରେ ଯେଉଁଥିପାଇଁ ଯାହା ସୂଚନା ରହିଛି ଯେ 144 ଧାରା ଜାରି କରାଯାଇଛି କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ାରେ ତେବେ ଯାହା ସୂଚନା ରହୁଛି ଆମ ପାଖରେ କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ାରେ ଯେହେତୁ ଅଘଟଣ ଘଟିବାର ଆଶଙ୍କା ରହିଛି ଯେଉଁଥିପାଇଁ ସହରାଞ୍ଚଳ ସମେତ 4ଟି ପଞ୍ଚାୟତରେ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ପକ୍ଷରୁ 144 ଧାରା ଜାରି କରାଯାଇଛି ଏ ବାବଦରେ ସିଧାସଳଖ ଆଲୋଚନା କରିବା ପ୍ରଭାତ ଲେଙ୍କା ଆମ କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା ପ୍ରତିନିଧି ଆମ ସହିତ ଯୋଡ଼ି ହୋଇଛନ୍ତି ପ୍ରଭାତ ହାଇଦର ଗ୍ୟାଙ୍ଗଷ୍ଟର ହାଇଦରର ମୃତ୍ୟୁ ଯଦିଓ କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି ଗୋଟେ ବଡ଼ ସଫଳତା ଆଣିଛି କୁହାଯାଇପାରେ କିନ୍ତୁ କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି ଅପ୍ରୀତିକର ପରିସ୍ଥିତି ମଧ୍ୟ ଉପୁଜିପାରେ ଯେଉଁଥିପାଇଁ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ 144 ଧାରା ଜାରି କରିଛି କ'ଣ ରହିଛି କଟକଣା କେତେ ସମୟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ 144 ଧାରା ଜାରି କରାଯାଇଛି କଟକଣା କ'ଣ ରହିଛି ଦେଖନ୍ତୁ ନିବେଦିତା ଯେତେବେଳେ କହିବା କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ାର ଯେ ହାଇଦର ଯିଏ ରହିଛି କୁଖ୍ୟାତ ଗ୍ୟାଙ୍ଗଷ୍ଟର ହାଇଦରର ମୃତ୍ୟୁ ପରେ ବର୍ତ୍ତମାନ କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା ଏକ ପ୍ରକାର ଅଶାନ୍ତ ହୋଇପଡ଼ୁଛି କାରଣ
हैदर जो सहयोगी माने अछंती किबा तांकर जो बंधु परिवार वर्ग अछंती सेमान पूरा हिंसा मुखर अछंती कारण हैदर को से सीधा सड़क अभियोग गतकाली करुले जे पुलिस जाणीशु एनकाउंटर करती अनेक कथा को लेकिन जिते कह आलोचना परिचालना चली केन्द्रापड़ा जिलापा निर्देश क्रम चारोटी पंचायत और म्युनिसिपालिटी अंचल वर्तमान 144 कराई 30 तारीख सुधा जी कह आम बर्तमान अच्छु केन्द्रापड़ा ओल्ड बस स्टाण परिसर अच्छु मुझ कैमेरा पर्सन को कह पूरा सुनसान रही बजार पूरा सुनसान रही तेज आम अच्छे जो सहरांचल फांडी पाखे रही तेरे ये जो स्थिति देखुं ये रणपड़ा रही रणपड़ा किसी बाट रही हैदर घर रही हैदर जो मृत शरीर किसी समय पर पहुँचो जो पत्नी झीत बालेश्वर मृत शरीर को लेकिन आसुँ तेज आसवापर कौन स्थित निश्चित भाव देखा पड़ो तेज एने पुलिस प्रशासन तरफ विभिन्न गली कंदी एवं ये जगार बर्तन विभिन्न संवेदनशील जगार बर्तन पुलिस मुतयन रही तेज ये जो चित्र को निश्चित आप देखुं केन्द्रापड़ा जो कुख्यात गैंगस्टर मृत्यु पर बर्तमान जे अच्छा तार सहयोगी अच्छा अनेक नेटवर्किंग तार एवं भी सक्रिय रही तेज ये जो सक्रिय नहीं बर्तमान ताजा चित्र आम देखु ये जो चित्र रही केन्द्रापड़ा ओल्ड बस स्टाण परिसर चित्र बड़ा सुनसान रही कौन सी जगह पांच जन रु अधिक लोक रहीपर ना बोली पुलिस सीधा साल कहे तेज माइक डाकबाजी माइक साहय बर्तमान प्रचार तेज कौन अमानिया व्यक्ति जदि बाहर मानने कार्यानुषान ग्रहण कर सीधा साल चेतावनी दिखाई तेज ये जो स्थित को नहीं किसी समय पर दसटा एगारटा भितर जब बालेश्वर तार मृत शरीर पहुँचे तेज कौन रिति निश्चित भाव पुलिस प्रशासन उपर रोच दायित्व रोचे तेज ये जो स्थित रही बस्ती अंचल रही जे सहयोगी माने पूरा काली ठू आतंकित अवस्था अच्छा पूरा हिंसा मनोभूत रही तेज ये समस्त घटना को नहीं केन्द्रापड़ा जिला प्रशासन गोटे प्रकार 144 जारी गोटे अन्य पक्ष कहवा केन्द्रापड़ा किसी दिन हम अशांत रही कह 30 तारीख जाए जो रही 144 एने अनेक व्यक्ति अनेक सामाजिक कर्मी प्रश्न उठाई तेज जिला प्रशासन जो पार पणिया उपर लोक साधारण जनता उठाई प्रश्न किसी दिन तले कहला बाबुल महाराणा को गुड़िकाण्ड आक्रमण घटना एमती अनेक समस्या रही तेज एने 30 तारीख जाए पूरा 144 जारी कर प्रभात आपत कहते काले कौन अप्रीतिकर परिस्थित उपजीव जेहेतु सहयोगी मैंने वर्तमान आक्रोश भाव में आक्रोशित अच्छा और हे तो किसी से भली स्थित उपजिपे जो जिला प्रशासन सजा तेज प्रभात आउ गोटे कथा जानवाक चाहिए जे कह गैंगस्टर पत्नी और परिवार लोके कहते जाणीशु गैंगस्टर अर्थात गैंगस्टर को जाणीशु फेरार करने गोटे प्रकार चेष्टा करा मारिबा ये गोटे प्रयास थिला तांको पत्नी जा सांघातिक अभियोग आणुछन्ति वर्तमान तांको प्रतिक्रिया कौन से कौन कहुछन्ति जे प्रकृतरे से जो कथा अभियोग आणुछन्ति एवं प्रकृतरे पुलिस रो प्रतिक्रिया मध्ये कौन तालम रहुछि देखो काली गत काली आम पुलिस प्रतिक्रिया नाक चेषा करूँ पुलिस प्रतिक्रिया देवा सीधा साल जेहतु बालेश्वर घटना घटू तेज पुलिस केन्द्रापड़ा पुलिस प्रतिक्रिया देवा सीधा साल मना कर तेज आम जी कह केन्द्रापड़ा केन्द्रापड़ा जो कुख्यात गैंगस्टर जो एससीबी मेडिकल खसी जाता से तार गोटे पॉलिटिकल लिंक किसी रही जहाँफल कि गोटे सन्देह कराशु फायरिंग विभिन्न महल रु बर्तमान आसूसी सूचना आसूसी तेज पर लोक कहवा उद्देश्य और पढ़ापढ़ी साई पड़सा का आम नौले लाइव जाऊला तेज से परिप्रेक्षी में पूरा एक प्रकार मन दुखर अच्छा एक प्रकार हिंसात्मक मनोभूति रही जेहेतु तक संप्रदायर अनेक व्यक्ति मैंने अच्छा जो गैंगस्टर अनेक सक्रिय कर्मी मैंने भी महजूद अच्छा गैंगस्टर जो टीटो बर्तमान जेल रही तेज गैंगस्टर जो हैदर बर्तमान पूरा सक्रिय थिला तबे तार जो पुओ रही तार दुईट पुओ जेल थिले तबे एमती अनेक रही समस्या को नहीं 144 जारी करे अप्रतिकर परिस्थिति सृष्टि हुए बोली ओके बहुत बहुत धन्यवाद प्रभात लिंका आम केन्द्रापड़ा प्रतिनिधि आम सहित जोड़ी और आलोचना करते जहाँ से कहते जो भाई भाव कौन अप्रीतिकर परिस्थिति उपजी पारे जो केन्द्रापड़ा 144 धारा जारी कर चारोटी पंचायत 144 धारा जारी कर तेज शनिवार रात 11 जुलाई 30 तारीख दिन 11 जाए सब स्थान में 144 धारा बलवत्तर रही जिला प्रशासन पक्ष निर्देश दिखाई तेज बारीमूल कपाड़ेश्वर एवं जमदर पंचायत में 144 धारा लागू होती सकाल 7 दिन 11 जाए दुकान बजार खोला रही मध्य ग्रोसरी पर आमिष दुकान खोला रहा
सौम्यक सन्देहजनक मृत्यु हटुनी सस्पेन्स पुलिस भूमिका को नहीं प्रश्न उठाइले सौम्यक मां कहिले काहेकि विद्या भारती को गिरफ्त करूनी पुलिस तदंत सर पूर्व एसपी क्लीन चिट को नहीं सौम्यक मां उठाई प्रश्न घटना को एथिमध्यरे 13 दिन बीतवाक बसिथिले सौम्य रंजन मृत्यु को नहीं कौन चित्र स्पष्ट होना पुलिस तदंत प्रक्रिया नहीं सौम्यक परिवार लोके बारंबार सन्देह प्रकाश कर घटनारे डीएफओ एवं ओआईसी ममता पंडा को पुलिस क्लीन चिट देता बेले विद्या भारती को कौन पर गिरफ्त कर सौम्या मां प्रश्न उठाई तबे डीएफओ को पचराउचरा करने पूर्व विद्या भारती को गिरफ्त कर रिमांड में आनी पचराउचरा कर आवश्यकता थिला सौम्यों बापा वकिल प्रार्थ सारथी नायक दावी करपटे ब्याचलर पार्टी में कौन घटी तदंत बलांगीर पहुंची पारला खेमुंडी पुलिस टीम ये जातिक जहाँ सब कह सब क्राइम ब्रांच भी मिछ कह ये सब मिछ कह विद्या भारती की आज पर्यटन आरेस्ट करानी कौन माँ पाखर थे जातु सब नहीं आसे सीगला सब ठीक आम पुहला सब खराब मुझे कहना चाहिए डेफोर जदि संप्रति या भितर ना तेल ठीक अच्छे जदि पुलिस इन्वेस्टिगेशन करार कर डीएफओ या भितर संप्रत नुहे किए तो जन संप्रत अच्छे से बाहर करा बाहर तो आम अपेक्षा कर ताको पोड़ी की मार दिया समस्त सामने से घर खोलगला आपण मीडिया रेकर्डिंग कर घर को पुलिस रेकर्डिंग से दिन 16 तारीख रे घटना दिन जदि किसी पोड़ा नाला 20 तारीख रेकर्डिंग रे घर पछपट कबाट गोटे पोड़ी एवं स्काइलाइट लगी गोटे नेट को पोड़ी तेल यहीटा एविडेन्स को टेम्पर है कि टोक्यो ओलंपिक्स 2020 रे द्वितीय दिन में गोटे रौप्य पदक जीति भारत निजर अभियान आरंभ कर भारोत्तोलनकारी मीराबाई चानू वेट लिफ्टिंग रे 49 केजी वर्गर क्लीन आंड जर्क रे सफलता हासिल कर रौप्य पदक हासिल करतेक विभाग में किसी क्रीड़ित निराश होता बेले अधिकांश विभाग में भारतीय क्रीड़ित परवर्त पर्याय को उत्तीर्ण हो मेडाल आशा दृढ़ कर विशेषकर आज भारतीय महिला बैडमिंटन खेलाड़ी पीवी सिंधु महिला बक्सर मेरिकम टेनिस स्टार सानिया मिर्जा प्रमुख रणांगन को लाउंटी प्रथम दिन में न्यूजीलैंड को हराई भारतीय हॉकी दल उत्साहित थिबा बेले आज शक्तिशाली ऑस्ट्रेलिया टीम सह लड़े करने को प्रस्तुत अपराह्न 3टा समय रे पुरुष पुल ए रे भारत और ऑस्ट्रेलिया मध्ये मैच रो कार्यक्रम रही तेज नजर पकड़ ओलंपिक्स आसुवा किसी अपडेट उपरे सहजरे प्रथम मैच जीतिले सटलर पीवी सिंधु सीधा सड़क सेट्रे पोलिक्रा प्रभा को 21-7 और 21-10 हर सिंधु से रोई रे अर्जुन एवं अरविंद सेमीफाइनल पाई क्वालिफाई करछंती सेपरी शूटिंग रो पुणी निराशा हाथ में लगी मनु वकेर और यशस्विनी देशवाल एवं 10 मीटर एयर पिस्तल इवेंट रे फाइनाल पहुंचे असफल होती से अरविंद सिंह और अर्जुन लाल रेपचेस्ट रेस सेमिरे तबे फाइनाल रे पहुंची पारे मनु वकेट और यशस्विनी तबे 10 मीटर एयर पिस्तल इवेंट रे भारत को निराशा मिक्स्ड डबल सानिया और अंकिता जोड़ी आगुआ 6-0 रे सहजरे जीतिले प्रथम सेट
मन की बात जरिए आज देशवासी को संबोधन करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। आज दिन 11 समय 79तम मन की बात जरिए प्रधानमंत्री देशवासी निजर वार्ता रखे। प्रधानमंत्री कार्यालय पक्षर् ट्वीट कर सूचना दी जाए। जुलाई 23 रु क्रीड़ा महाकुंभ टोक्यो ओलंपिक्स आरंभ होता बेले भारतर 117 जन प्रतियोगी एंशग्रहण कर क्रीड़ाविद मनोबल को दृढ़ करने को प्रधानमंत्री वार्ता रखिपारती। कोरोनार तृतीय लहर आसवर आशंका रही बेले एने देशवासी निकट में प्रधानमंत्री वार्ता रखिपारती। अच्छा पाणीपाग संपर्कित खबर को आसंता जुलाई 28 बेलू बंगोपसगर सृष्टि होपे आउ एक लघुचाप प्रभाव में राज्य में प्रबल अति प्रबल वर्षा होवार संभावना रही। भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर् आकलन कर 22 तारीख में बंगोपसगर सृष्टि होता लघुचाप एवं झारखंड और छत्तीसगढ़ उपर सक्रिय रही बेले 48 घंटा मध्य राजस्थान आड़क गति कर जमापड़ प्रभाव में उत्तर और दक्षिण ओडिशार केतेक जिले में प्रबल वर्षार संभावना रही। विशेषकर मयूरभंज बालेश्वर और केन्दर मात्राधिक वर्षा होगा नहीं एसआरसी पक्ष तीन जिला सतर्क सूचना जारी कर लगातार भाव लघुचाप और सक्रिय मौसुमी वायु जो राज्य में नियंटिया वर्षा 40-70% को खसी आसी प्रभाव में जुलाई मस राज्य नियंटिया वर्षा स्थित संपूर्ण भरणा होगा आशा रही। देवदूत हो आसिले 30 जीवन बचाइले महाराष्ट्र दुई साहसी युवक को नहीं चर्चा बन्या जो महाराष्ट्र में 150 जन मृत्यु होइछे। एनडीआरएफ टीम समेत अन्य सरकारी एजेन्सी उद्धार कार्य चलता बेले व्यक्तिगत स्तर में स्थानीय साहसी लोक कार्य समस्त दृष्टि आकर्षण कर तेबे सांगालीर आमे जो कहानी एवं कहवाक जाऊँ ता साहसिकतार नुआ परिभाषा पलटिछे। बन्या जोगु चारिआडे पानी आउ पानी छोटिया डंगा सह आखुकियारी रे छंदी होई बुड़ी जाउथिले 30 जन ग्रामवासी। हठात देवदूत साजी बन्या पानी को डेइले दुई साहसी युवक उद्धार करी बंचाइले 30 टी अमूल्य जीवन। महाराष्ट्र रा सांगली जिल्ला रे घटीथिबा घटना को नहीं चर्चा दिन धरी भारत विभिन्न राज्य रे तांडव रचिछि लगातार वर्षा। वर्षा जोगु सृष्टि होइतिबा बन्या परिस्थिति जोगु अनेक धनजीवन मध्य हानि हेबार सूचना मिलिछि। तेबे बन्या जोगु सबुटु अधिक क्षतिग्रस्त होइछि महाराष्ट्र रा राजधानी मुंबई समेत अन्य केतक जिल्ला। ए पर्यंत 150 पाखापाखी लोक बन्या जोगु महाराष्ट्र रा विभिन्न जिल्ला रे मृत्युवरण करथिबार खबर आसीछि। एनडीआरएफ टीम समेत अन्य सरकारी एजेंसी उद्धार कार्य चलाइथिबा बेले व्यक्तिगत स्तर रे स्थानीय साहसी लोकमानकर कार्य मध्य समस्तंकर दृष्टि आकर्षण करिपरिछि। सूचना अनुसार महाराष्ट्रर अन्यतम बन्या प्रपीडित जिल्ला सांगलीर अधिकांश अंचल एबे भी बुड़ी रहिछि बन्या पानी रे। सेठारे एक पानी घेरा अंचल रे छोटिया डंगा नै गोटिए गांरु अन्य एक गां को जाउथिले किछि ग्रामवासी। डंगारे थिले प्राय 30 अधिक लोक। डंगाटी प्रबल पानी सुअरे भासी जाए अधारु बेसी बुड़ी रही एक एक आखो क्षेत्र फसी जाइथिला। अचल हो जाइथिला डंगारे लागिथिबा मोटर एहाकु दूररु थई देखुथिले दुई जन स्थानीय युवक। सेमाने साहस करी पानी को डेइबा सहित डंगा पाखरे पहुंची मोटर को पुणी चालू करबा सहित लोकमानंकु उच्च स्थान को आनी परिथिले। भाव तेज है ना तो उस वजह से वो बहती हुई उधर गए और गन्ने के खेत में अटक गई थी। मैं इधर से तैरता हुआ चला गया उनको आवाज दी फिर वो दिखाई दिए तो नाव की तरफ चला गया और नाव पानी से बाहर लेके आए। नहीं डर नहीं लगा मेरे भाई लोग अंदर फंसे हुए थे तो डर की कोई जगह नहीं थी जाना ही पड़ा। मात्र दुई जन युवकों का साहस उपस्थित बुद्धि और समयचित पदक्षेप
ବଞ୍ଚାଇ ଦେଲା 30 ଅମୂଲ୍ୟ ଜୀବନ। ସେଥିପାଇଁ ଖୁସି ବ୍ୟକ୍ତ କରିଛନ୍ତି ଉଦ୍ଧାର ପାଇଥିବା ଲୋକମାନେ। नीचे गई जा रही थी और उसमें वो गन्ने के वजह से वो आगे नहीं आ रही थी, इसलिए वो जैसे थे खड़े से वो कर गए। हम इधर हम गांव में जा रहे थे, कन्ने गांव में तो प्रभाव बहुत है, इसलिए वो नाव हमको उधर नहीं लेना नहीं जमा है। उद्धारकर्ता युवक दुई जन का पाख को एवं छुटी प्रशंसार सुअ साहस थिले अनेक बड़ काम करी हेबो बोली प्रमाणित करि परिछंती दुई युवक। ब्यूरो रिपोर्ट आर्गस न्यूज। महाराष्ट्र रे बन्या विपत्त जारी रहिछि, प्रभाव रे वर्तमान पर्यंत मृत्यु संख्या 155 को वृद्धि पाइछि। एबे सुधा राज्य रे 60 जन निखोज रहितवा बळे 99 जन व्यक्ति आहत होइतबा सूचना मिलिछि। अन्य पटे भारतीय सेना एनडीआरएफ एसडीआरएफ पक्षरु बन्या प्रभावित अंचल गुडी करे उद्धार कार्य जारी रहितवा बळे वर्तमान सुधा मोट 90,000 लोक सुरक्षित स्थान को स्थानांतर होइ सारितबा सूचना मिलिछि। आगो को मध्य राज्य रे प्रबल वर्षा हेबार संभावना रहितवा बळे आईएमडी पक्षरु केतेक जिला को हाई अलर्ट जारी करिछन्ति। वर्तमान पर्यंत ए बन्यार कराळ रूपरे रायगड़ा जिलार सर्वाधिक भावे प्रभावित होइछि। एठारे भूस्खलन रे सर्वाधिक 38 जनक जीवन जाइतबा बळे प्राय 40,000 रु अधिक लोक को स्थानांतर करा जाइछि। अन्यपटे शनिवार महाराष्ट्र मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे बनांचल बुली समीक्षा करितबा बळे प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी राज्य को समस्त प्रकार सहयोग जोगाई दियाजिबो बोली प्रतिश्रुति देइछन्ति। अश्लील वीडियो प्रस्तुत करुथिबा अभियोग रे गिरफ होइतबा राज कुंद्रांको पई एबे समस्या द्विगुणित होइबारे लागिछि। गिरफ हेबा परे राज कुंद्रा एबे पुलिस हेफाजत रे रहितबा बळे तांको पई समस्या उपरे समस्या छंदी हेबारे लागिछि। गोटे पटे शनिवार महाराष्ट्र क्राइम ब्रांच राज कुंद्रांको पत्नी तथा बॉलीवुड अभिनेत्री शिल्पा सेट्टी को जेरा करितबा बळे से निजर स्वामी को बचाइबा को चेष्टा करिछन्ते। कुंद्रा निरीह बोली से क्राइम ब्रांच आगरे सफेइ रखिबा सह स्वामी को बचाइबा को प्रयास करिछन्ते। अन्यपटे वैदेशिक मुद्रा विनिमय आईन आधार रे प्रवर्तन निर्देशालय कुंद्रांक विरोध रे मामला दायर पाई प्रस्तुति चलाइतबा जणा पडिछे। ईडी कुंद्रांक आर्थिक कारबार उपरे आगो को खोलताल करबा को जाउथवा बळे कुंद्रांक समस्या बढ़ी बारे लागिछे। चलित बर्ष आईसीएसई परीक्षा टॉपर होती भुवनेश्वर प्रसन्नजित नायक 99% मार्क रखी से टॉपर होती नेताजी इंग्राजी मीडियम स्कूल छात्र होती प्रसन्नजित नायक। तबे एही स्कूल रो चलित बर्ष 25 जन छात्र छात्री परीक्षा देथिले। नवम श्रेणी मार्क और दशम श्रेणी टेस्ट मार्क को नहीं दिया जाइछे मार्क। परीक्षा रे भलो मार्क करी टॉपर होइतिबारु खुशी प्रकाश करिछंती प्रसन्नजित। Now considering the batch 5, so I have secured 99% and I am also very happy for the, that I have also means expected that much mark. 9th grade first time pain mane board heitla aur tapare 10th re heitla mock test heitla aur internal assessments ko neki sabu consider kari ki se tar mane jo rule hisab re rule and regulation ko follow kari ki mark announcement heitla। बेआईन भाव आदिवासी को तड़ीदेला वन विभाग वन कर्मचारी उपस्थित में अस्त्रशस्त्र देखा घर तड़ीदे बीजेडी नेता एने थाना रे मामला होते भी 24 दिन पर चुप पुलिस दीर्घ 6 दिन है अनशन बसी विताड़ित 40 पर प्रश्न उठू जंगल वनवासी बसवास बेआईन है आदिवासी को बेघर करदेला वन विभाग घर आसबाब पत्र और खाइबा फिंगिदेले बीजेडी नेता कूर विश्व मिसाइले टंका सुना छड़ाई ने शुणिले आदिवासी आकुल नवेदन वन विभाग कर्मचारी उपस्थित में बीजेडी नेता गुंडागिरी 20 वर्ष धरी कलाहांडी और नवरंगपुर जिला को लागी रही
ସାହାଜ ଖୋଲ ଜଙ୍ଗଲରେ ରହି ଆସୁଥିଲେ 40 ପରିବାର। ଗତ ଜୁନ ମାସ 30 ତାରିଖରେ ବନ ବିଭାଗ କର୍ମଚାରୀଙ୍କ ସହ କୋକସରା କ୍ଲବ ଯୁବ ବିଜେଡି ସଭାପତି ହେମନ୍ତ ମାଝୀ ନିଜ ସମର୍ଥକଙ୍କୁ ନେଇ ଭଟା ପାଣି ଓ ଡୁମେର ପାଣିର ଏହି ଆଦିବାସୀଙ୍କ ଉପରେ ଆକ୍ରମଣ କରିଥିବା ଅଭିଯୋଗ ହୋଇଥିଲା। ଥରକୁ ଥର ଆକ୍ରମଣ କରିବା ସହ କୂଅରେ ବିଷ ମିଶାଇବା ଏବଂ ଘରୁ ଟଙ୍କା ସୁନା ଛଡ଼ାଇ ନେଇ ଗାଁରୁ ତୋଳିଦେଲେ। ଏବେ ଅନ୍ୟ ଏକ ଡଙ୍ଗରରେ ପାଲ ଟାଣି ଆଶ୍ରୟ ନେଉଛନ୍ତି 40 ଗରିବ ଆଦିବାସୀ ପରିବାର। ଏ ଘଟଣାରେ ଗତ 2 ତାରିଖରେ ଆମପାଣି ଥାନାରେ ଏତଲା ହୋଇଥିଲେ ବି ଏବେ ସୁଦ୍ଧା ଅଭିଯୁକ୍ତଙ୍କୁ ଗିରଫ କରିନାହିଁ ପୋଲିସ। ପ୍ରତିବାଦରେ ଶାନ୍ତିପୂର୍ଣ୍ଣ ଅନଶନରେ ବସିଛନ୍ତି ଆଦିବାସୀ। କୁକ୍ସରା ବ୍ଲକର ଯୁବ ବିଜେଡ଼ି ସଭାପତି ହେମନ୍ତ ମାଝୀ ନେତୃତ୍ୱରେ ପାଖାପାଖି 100 ଲୋକ ମାରଣାସ୍ତ୍ର ଧରିକି ଯେଉଁ ଆକ୍ରମଣ କଲେ, ଯେତେଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଏମାନଙ୍କୁ ନ୍ୟାୟ ମିଳିନାହିଁ, ଯେତେଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦୋଷୀମାନେ ଅଭିଯୁକ୍ତମାନେ ଗିରଫ ହୋଇନାହାନ୍ତି ସେଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅନଶନ ଜାରି ରହିବ। ଦରକାର ପଡ଼େ ଆଦିବାସୀମାନେ ଆଇନକୁ ହାତକୁ ନେବେ, ସେଥିପାଇଁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ସରକାର ଦେଇଯାଇଛି। 40 ପରିବାରକୁ ବନ ବିଭାଗ ତଡ଼ିବାର କାରଣ ହେଲା ଜଙ୍ଗଲ ଜମିରେ ବେଆଇନ ଭାବେ ରହିଆସୁଥିଲେ ଏସବୁ ପରିବାର। ବାସ୍ତବ କଥା ହେଲା 20 ବର୍ଷ ହେଲା ଚୁପ୍ ଥିବା ବନ ବିଭାଗ କାହିଁକି ଏବେ ଆକ୍ସନ ମୁଡ଼କୁ ଆସିଲା। ବନ ବିଭାଗ ସହ କାହିଁକି ଆସିଥିଲେ ସ୍ଥାନୀୟ ବିଜେଡି ନେତା। ଖବର ପାଇଁ ନବରଙ୍ଗପୁର ଅତିରିକ୍ତ ଜିଲ୍ଲାପାଳ ଏବଂ ଝରିଗାଁ ତହସିଲଦାର ଆନ୍ଦୋଳନସ୍ଥଳରେ ପହଞ୍ଚି ବନବାସୀଙ୍କୁ ବୁଝାସୁଝା କରିବା ପରେ ମଧ୍ୟ କିଛି ସୁଫଳ ମିଳିନାହିଁ। ଆନ୍ଦୋଳନ ଏବେ ଷଷ୍ଠ ଦିନରେ। ଏପଟେ ଆନ୍ଦୋଳନକାରୀଙ୍କ ନିକଟରେ ପହଞ୍ଚି ଆଲୋଚନା କରିଥିଲେ ପୂର୍ବତନ ସାଂସଦ ପ୍ରଦୀପ ମାଝୀ। ତାଙ୍କର କିଛି ଦାବି ରହିଛି, ଯେଉଁ ଦାବି ଆମେ 20 ତାରିଖରେ ମୁଁ ତହସିଲଦାର ନିଜେ ଯାଇଥିଲି, ତଦାରଖ କରିଥିଲି, ତାଙ୍କ ସହ ଆଲୋଚନା କରିଥିଲୁ ଏବଂ ସେ ଆଲୋଚନା ସେମାନେ ରାଜି ହୋଇଛନ୍ତି। ତାଙ୍କ ନିଜ ଘରକୁ ଯେଉଁ ଫେରିବେ ଏବଂ ସେଠି ତାଙ୍କର ଯାହା ଦାୟିତ୍ୱ ଥିଲା ସେଠି କରିବେ ଏବଂ ଆମର ଯେଉଁ ଧାରଣା ଦେଇଥିଲୁ ଧାରଣା ଓହରେଇ କରି ସେମାନେ ପ୍ରତିଶ୍ରୁତି ଦେଇଥିଲେ। ତାଙ୍କର ଗିରଫ ଦାବି ଆମର ପ୍ରଥମ ଡିମାଣ୍ଡ, ଦ୍ୱିତୀୟରେ 40 ପରିବାରକୁ 40 ଘର ଦିଆଯାଉ ଏବଂ ତାଙ୍କୁ ଥଇଥାନ କରିବା ପାଇଁ ସମସ୍ତଙ୍କ ସାହାଯ୍ୟ ସହଯୋଗ କରାଯାଉ ଏବଂ ଯେଉଁ ଜଙ୍ଗଲ ସେମାନେ ମାରିଛନ୍ତି, ଯେହେତୁ ସେମାନେ ଅଧିକାଂଶ ଲୋକ 80% ଲୋକ ସେମାନେ ଆଦିବାସୀ ସମ୍ପ୍ରଦାୟ ଏବଂ ସେମାନଙ୍କର ରାଇଟ୍ ଅଛି, ଅଧିକାର ଅଛି ଜଙ୍ଗଲରେ ବସବାସ କରି ତାଙ୍କ ଜୀବନ ନିର୍ବାହ କରିବା, ସେ ଜଙ୍ଗଲ ଜମିକୁ ତାଙ୍କୁ ଫେରିଥିଲେ। ଖରା ବର୍ଷରେ ପାଲ ତଳେ ପଡ଼ି ରହିଛନ୍ତି 40 ପରିବାର। ପ୍ରଶାସନର ନିଘା ନାହିଁ। ବିଭିନ୍ନ ସ୍ୱେଚ୍ଛାସେବୀ ସଂସ୍ଥା ପକ୍ଷରୁ ବିତାଡ଼ିତ ପରିବାରକୁ ରନ୍ଧା ଖାଦ୍ୟ ଯୋଗାଇ ଦିଆଯାଉଛି। ସେମାନଙ୍କୁ ତୁରନ୍ତ ଗିରଫ କରାଯାଉ ଆଉ ଏଇ ବନବାସୀମାନଙ୍କର 6 ମୌଲିକ ତାଙ୍କର ମୌଲିକ ଯେଉଁଟା ନିହାତି ଦରକାର ସେଇ ଦାବି ଯାକ ପୂରଣ କରାଯାଉ। 6 ହେଲା ଆମର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଏଇ ଯେଉଁ ରନ୍ଧା ଖାଦ୍ୟ ବଣ୍ଟନ କରିବା ଯେଉଁ ରିଲିଫ ସହିତ ପିଲାମାନଙ୍କ ପାଇଁ କିଛି ଲୁଗାପଟାର ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାହେଇଛି ଆଉ ଛୋଟ ଶିଶୁ ଯେଉଁମାନେ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ପାଇଁ ସେରେଲା ଲାକ୍ଟୋଜେନ୍ ଇତ୍ୟାଦି ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାହେଇଛି। ସବୁଠୁ ବଡ଼ ପ୍ରଶ୍ନ, ବନରେ ବନବାସୀ ରହିବା ବେଆଇନ ହେଲା କେମିତି? 20 ବର୍ଷ ଧରି କାହିଁକି ଚୁପ୍ ଥିଲା ବନ ବିଭାଗ? ବନ ବିଭାଗ କର୍ମଚାରୀଙ୍କ ଉପସ୍ଥିତିରେ କେମିତି ଘରୁ ଜିନିଷପତ୍ର ଫିଙ୍ଗି ଦିଆଗଲା? ବିଜେଡି ନେତା ହେମନ୍ତ ମାଝୀଙ୍କ ବିରୋଧରେ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ କେବେ? ଅଭିଯୁକ୍ତ ବନ ବିଭାଗ କର୍ମଚାରୀଙ୍କ ବିରୋଧରେ କାର୍ଯ୍ୟାନୁଷ୍ଠାନ ହେବ ତ? ଧର୍ମଗଡ଼ରୁ ଚନ୍ଦ୍ରଧ୍ୱଜ ଲହଜଲଙ୍କ ସହ ନବରଙ୍ଗପୁରରୁ ସୁମିତ ଘଣ୍ଟଙ୍କ ରିପୋର୍ଟ, ଅର୍ଗସ ନ୍ୟୁଜ। ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ଏକ ବଡ଼ ଖବର ଆସି ପହଞ୍ଚୁଛି। ଏନକାଉଣ୍ଟର ସ୍ଥଳରେ ସାଇଣ୍ଟିଫିକ୍ ଟିମ୍ ଅର୍ଥାତ୍ ହାଇଦରକୁ ଯେଉଁ ସ୍ଥାନରେ ଏନକାଉଣ୍ଟର କରାଯାଇଥିଲା ସିମୁଳିଆଠାରେ ସାଇଣ୍ଟିଫିକ୍ ଟିମ୍ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି। ଜାଗାକୁ ତନତନ କରି ଯାଞ୍ଚ କରାଯାଉଛି, ଯାହା କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ା ପୋଲିସ ଯେମିତି ସୂଚନା ଦେଉଥିଲା ଏବଂ କୁହାଯାଉଥିଲା ଯେ ଏବଂ ହାଇଦରକୁ ନେଇ ଯେଉଁ ସୂଚନା ରହିଛି ଯେ ପୋଲିସକୁ ଚକମା ଦେଇ କେଉଁଠି ନା କେଉଁଠି ହାଇଦର ପରିସ୍ରା ନାଁରେ ଖସିଯିବାକୁ ପ୍ରୟାସ କରୁଥିଲା, ଯେଉଁଥିପାଇଁ ତାକୁ ଏନକାଉଣ୍ଟର କରାଯାଇଥିଲା। ଗୋଟିଏ ପଟେ ପରିବାର ଲୋକେ କିଛି ଅଲଗା ଅଭିଯୋଗ ଆଣୁଛନ୍ତି, ଏହାରି ମଧ୍ୟରେ ଏହା ଖବର ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ଆସୁଛି ବଡ଼ ଖବର ଯେ ଏନକାଉଣ୍ଟର ସ୍ଥଳରେ ସାଇଣ୍ଟିଫିକ୍ ଟିମ୍ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି। NH-16 କଲେଜ ନିକଟରେ ମଧ୍ୟ ସାଇଣ୍ଟିଫିକ୍ ଟିମ୍ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି, ଯାହା ସୂଚନା ଆସୁଛି ଡାଇଭର୍ସନ୍ ଛକ ନିକଟରେ ସାଇଣ୍ଟିଫିକ୍ ଟିମ୍ ପହଞ୍ଚିଛନ୍ତି, ଜାଗାକୁ ତନ୍ନତନ କରି ଯାଞ୍ଚ କରୁଛନ୍ତି। ପ୍ରତିନିଧି ମନୋଜ ଆମ ସହିତ ଅଛନ୍ତି, ମନୋଜଙ୍କ ପାଖକୁ ଯିବାକୁ ଚାହିଁବି। ମନୋଜ, ସାଇଣ୍ଟିଫିକ୍ ଟିମ୍ ପହଞ୍ଚି ସାରିଛନ୍ତି ଯେଉଁ ସ୍ଥାନରେ ହାଇଦରକୁ ଏନକାଉଣ୍ଟର କରାଯାଇଥିଲା, କ'ଣ ଅପଡେଟ୍ ଆସୁଛି? ଗ୍ୟାଙ୍ଗଷ୍ଟର ହାଇଦରର ମୃତ୍ୟୁ ପରେ ପୂରାପୂରି ଯଦି ଦେଖିବେ ଯେ ସମସ୍ତଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ମଧ୍ୟ ଗୋଟେ ପ୍ରକାର ଯେଉଁ ସହଯୋଗୀ ରହିଛନ୍ତି ହାଇଦରର, ସେମାନେ କୋଠି ନା କୋଠି ରାଗି କରି ରହିଛନ୍ତି ଏବଂ କିଛି ଅପ୍ରୀତିକର ପରିସ୍ଥିତି କାଳେ ଉପୁଜିପାରେ, ଯେଉଁଥିପାଇଁ କେନ୍ଦ୍ରାପଡ଼ାରେ 144 ଧାରା ଜାରି କରାଯାଇଛି। ଏହାରି ମଧ୍ୟରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମୟରେ ଯାହା ବଡ଼ ଖବର ଆସି ପହଞ୍ଚୁଛି ଯେ ହାଇଦରକୁ ଯେଉଁ ସ୍ଥାନରେ ଏନକାଉଣ୍ଟର କରାଯାଇଥିଲା ବର୍ତ୍ତମାନ ସେହି ସ୍ଥାନରେ
पहुंची साइंटिफिक टीम एनकाउंटर स्थान में साइंटिफिक टीम पहुंची एनएस 16 कॉलेज निकट में साइंटिफिक टीम तबे डायवर्सन छक निकट में साइंटिफिक टीम पहुंची क्यों स्थान में हैदर को एनकाउंटर करा पुलिस जो सूचना दे परिसरा जिबा बाहरा करी हैदर पुलिस को चकमा दे खसी जिबा को चेष्टा करथला जोंति पाई ताकू बाध्य होई एनकाउंटर करबा को पड़थला। गोटे पटे हैदर परिवार अर्थात ताको पत्नी एवं ताको पुओ जे अभिजोख करचंती ये गोटे बहाना थिला मो बापा को अर्थात मो स्वामी को जाणी सुणी मारी दिया जाइछि ए अभिजोख आनु सूची हैदर परिवार पक्षरु। से पटे पुलिस जास स्पष्टीकरण रखुची जते बळे हैदर को निया जाउथिला सिमुलिया थारे हैदर परिसर बाहरा देखाई पुलिस थारु बंदूक छड़ाइबा पई चेष्टा करथुला पुलिस को चकमा देई पूरी थरे कसि जिबा को चेष्टा करथुला जोंति पई पुलिस को एनकाउंटर करबा को पड़थुला एवं आज एनकाउंटर स्थल रे साइंटिफिक टीम पहुंचिछि। से पटे जा रहिछि हैदर रो डेड बॉडी वर्तमान बालेश्वर मेडिकल रे अछि एवं सेठारे सब व्यवच्छेद परे आज परिवार लोकन को हस्तांतर करा जाय परे बालेश्वर मेडिकल सभागृह रे आज सब परिवार लोक को हस्तांतर करा जाय परे एवं केउठी सब सत्कार करा जिवो एवं कोन परवर्ती समय रे निष्पत्ति होउछि एवं प्रकृत रे कोन सब नुवा तथ्य आसुछि आमे आपन को रिकॉर्ड रे पहुंचाइबो। किंतु वर्तमान समय रे जहां ब्रेकिंग न्यूज आसी पहुंचुछि जोठारे की साइंटिफिक टीम आसी पहुंचती आपण माने फास्ट एक्सक्लूसिव विजुअल मध्य देखि पड़ते अर्ग स्क्रीन माध्यम रे साइंटिफिक टीम जाई घटनास्थल रे पहुंचुछंती अर्थात जोठारे गैंगस्टर हैदर को एनकाउंटर करा जायतिला से जगार टेक्निक जांच करा जिवो जोते पई साइंटिफिक टीम सेठारे पहुंचुछंती आपण पूरा चित्र देखुछंती जो स्थान रे हैदर को एनकाउंटर करा जायतिला से स्थान रे साइंटिफिक टीम जाई पहुंचुछंती आपण एक्सक्लूसिव विजुअल देखि पड़छंती अर्ग स्क्रीन माध्यम रे। समय सरचे बुलेटिन को एड सरचु मते विदा दियंतु नमस्कार।